આઠ માસથી સંપર્ક વિહોણા યુવકનું પિતા સાથે વાપી ટાઉન પોલીસે અનિલ સત્યારથી ચાર વર્ષ પહેલા વાપીમાં રોજગારી મેળવવા આવ્યો હતો તે ગાર્મેન્ટ કંપનીમાં નોકરી કરી બાળાના રૂમમાં રહેતો હતો અનિલ નિયમિત રીતે તેના પરિવાર સાથે વાત કરતો હતો ઓગસ્ટ બે હજાર ચોવીસમાં એક અજાણ્યા વ્યક્તિએ રસ્તા પર તેનો મોબાઈલ છીનવી લીધો આ ઘટના પછી તે પરિવાર સાથે સંપર્ક કરી શક્યો નહીં છેલ્લા સાત આઠ માસથી કોઈ સંપર્ક ન થતા ચિંતિત પિતા ગયારામ સત્યાર્થી યુપીથી વાપી આવી પહોંચ્યા પિતાએ રેલવે સ્ટેશન અને આસપાસના વિસ્તારમાં શોધખોળ કરી દીકરો ન મળતા તેઓ વાપી ટાઉન પોલીસ મથકે પહોંચ્યા જ્યાં પીઆઈ કે જે રાઠોડના નેતૃત્વમાં પોલીસે તપાસ શરૂ કરી ગયારામ માત્ર ઉત્તર ભારતીય ભાષા જાણતા હોવાથી

मेरे को चार साल हो गया इधर चार साल हो गया चार कंपनी मैंने चेंज किया तीन साल कंटिन्यू अपने पापा मम्मी से बात कर कर अपने परिवार वालों से उसके बाद में चार कंपनी गुलाब गारमेंट के बाद फिरोज गारमेंट चेंज किया फिरोज कंपनी में काम कर रहा था रास्ते में आ रहा था मेरा मोबाइल छिन गया फिर मेरे मम्मी पापा से मेरे को बात नहीं हो पाया मैं मम्मी पापा को जहाँ काम कर रहा था जहाँ रहता था मैं वापी रह रहा हूँ सिलाई गारमेंट लाइन में काम कर रहा हूँ मम्मी पापा को पहले से ऑलरेडी मैं बोल रखा था ठीक है मेरा मम्मी पापा पापा परेशान हुए मैं बात जब नहीं हुआ परेशान हुए वो वापी आए बढ़ साल पुलिस से मिले वो आधार कार्ड फ़ोटो सब कुछ उनको डिटेल दिया कि मेरा लड़का यहाँ पर नहीं मिला है मेरे तो बटसार पुलिस वापी पुलिस मेरे को पता लगा कि मेरे पापस मिला ही जहाँ मैं रहता था वहाँ पे गए तो मैं कंपनी से काम करके आ रहा था रात में नौ बजे रहा था करीब मैं गेट अपना खोला तफी तो मेरा सेट का नौकर बोला तुम्हारे पापा है। सार आए हैं बरसार पुलिस लेके कर आई है तो मैं तुरंत सुना ऑफिस में गया फिर शाम को फिर आप रिटर्न आ गए पापा को लेके कर यहाँ पे फिर उसके बाद मेरे को पता चला मैं ऑफिस में आया तब तो सर के बरसार पुलिस को फिर वापस फ़ोन किया कि लड़का आ गया है सर खुशी ये था कि मेरे मेरे मम्मी पापा हैं मतलब मुझे कुछ याद करें हैं मतलब कि हाँ मेरा लड़का सही सलामत है मुझे खुशी इस चीज़ का था कि मेरे मम्मी पापा बताओ इतना मैं खुश नसीब हूँ मेरा बाप मुझे ढूंढने के लिए आया मेरे परिवार वाले यही सोच रहे थे कि मेरे साथ में कोई हादसा तो नहीं हो गया कोई बात तो नहीं हो गया कहीं उल्टा सीधा काम तो कोई नहीं किया जैसे कि कोई टच किया हो या कहीं बंद हो लेकिन उसके लिए मैं कभी कोई गलत काम नहीं किया हूँ बस अपना कंपनी अब कंपनी शुरू में ही बरसात पुलिस वापी पुलिस का बहुत बहुत थैंक्स करता हूँ मेरे पापा से मेरे को मिलवाया उनके लिए बहुत बहुत थैंक्स बोलता हूँ कि यहाँ की पुलिस बहुत अच्छी है मेरे साथ में कोई गलत व्यवहार नहीं किया मेरे को खाने के लिए भी बूझा शाम को मेरे मेरे को मेरे पापा को बोला कि यहाँ खाना खा लो पैसा मैं दे दूँगा तो मैं हम लोग बोले मेरे पापा गए अपने होंगे मैं अपने हाथ से बना के खिलाऊँ